आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम मिलेंगे जो हमारे मेले में फर्स्ट पोजीशन पे जो हमारी साहिवाल गाय आई है उसके ऑनर से। तो चलिए देखते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। भाई जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। जो सामने से किसान भाई देख रहे हैं, पहले तो उन्हें अपना परिचय दें। मैं मधुसूदन सिंह, गांव सीवन, जिला कैथल, हरियाणा से। तो सर, आपकी जो ये साहिवाल की गौ माता है, हाँ जी, इसने कौन सी कैटेगरी में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? ये मिल्क ब्यूटी में प्रथम स्थान प्राप्त किया। अच्छा, जिसने मिल्क ब्यूटी में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। हाँ जी सर। तो सर, क्या ये आपने कहीं से परचेज की थी या मतलब आपके घर की बछड़ी है ये अपना एक मित्र था, दोस्त से मैं लेके आया था। अच्छा कुछ महीने पहले ही जी। हाँ जी। तो अब मैं बड़े शौक से, मुझे बहुत शौक है पशुओं का, पशुपालन का। और मेरा ये है मानना कि 20 पशु बांधने से अच्छा है कि हम 2 बांध लें। अच्छा, पर वो ऐसे कि जो अपना दुनिया में नाम भी करे और उससे अच्छी नस्ल सुधार कर सके, अच्छी नस्ल सुधार हो सके। हाँ जी, हाँ जी। तो सर, जैसे कि आज आपने ये अभी थोड़े टाइम पहले ही खरीदी थी, हाँ जी, और आज जो है हमारे मेले में इसने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। हाँ जी, मिल्क ब्यूटी में। हाँ जी। तो कैसा महसूस हो रहा है आपको? बहुत अच्छा लगा जी। और ये अपना DFA का जो मेला हुआ था जी, 16, 17, 18 जनवरी को कुरुक्षेत्र में जी, वहाँ पर भी इसने प्रथम स्थान प्राप्त किया था मिल्क ब्यूटी में। अच्छा, हाँ जी। और यहाँ भी दूसरी बार इसने मिल्क ब्यूटी में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तो सर, जैसे मेले दर मेले, हाँ जी, स्थान दर स्थान ये बाजी मारती जा रही है, हाँ जी। तो अब आपके हौसले आगे और कितने बुलंद हैं कि जो और आप पशुपालन में बहुत ज्यादा आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने की बात सोच रहे हैं? बस मेरी यही सोच है कि अच्छी ब्रीड है। मेरे पास एक भैंस भी है महारानी के नाम से जी। वो भी 2014 में और उसके आसपास भी कई साल, मतलब मिल्क में भी और ब्यूटी में भी कई बार प्रथम रह चुकी है जी। तो एक भैंस और एक गाय है। मेरी यही है इच्छा है कि मतलब पशु 20 की जगह 2 हों, पर हो बढ़िया जी। अगर 25 किलो वाली, 26 किलो वाली अपने पास भैंस है जी, एक भैंस से हम चाहे 5, 7, 10 कटड़ियां भी तैयार कर सकते हैं जी। अच्छे बुल्स और अच्छे सीमन का चुनाव करके जी। और इसी प्रकार अगर अपने पास अच्छी नस्ल की प्योरिटी वाली गाय है तो अच्छे बुलों का चुनाव करके उसमें से भी अच्छी बछड़ियां, अच्छे बैल आगे तैयार कर सकते हैं, जिससे कि बहुत अच्छा नस्ल संवर्धन हो सके जी। तो सर, जैसे आपने कहा कि बहुत अच्छी हम नस्ल सुधार सकते हैं। हाँ जी, हाँ जी। अब कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी जब बात है तो मतलब मैं बूझ ही लेता हूँ। हाँ जी, हाँ जी। कि आप अच्छी नस्ल सुधारने की बात कर रहे हैं। हाँ जी। लेकिन हमारी जो मेले में फर्स्ट पोजीशन जिस गाय ने ली है उसकी बछड़ी मिक्स कैसे होगी सर? ये बस थोड़ा जो मेरा मित्र था उसको वो इतना मतलब अवेयर नहीं था, मतलब जिस भाई से आप ये गाय लेके आए थे। हाँ जी, हाँ जी, जी। और उसने मेरे से बात भी की फोन पे, तो मैंने उसको बोला कि इसको अच्छा साहिवाल का ही आप सीमन लगवाना जी। तो उसने डॉक्टर को बोला कि साहिवाल का सीमन लगा दो, तो डॉक्टर ने साहिवाल का सीमन बोलकर और लगा गया HF का सीमन जी। तो रिजल्ट आपके सामने है। इतनी अच्छी गाय में से रिजल्ट क्या हमारा निकला? बिल्कुल जीरो निकला। जीरो। इसमें जो है गलती किसकी रही? गलती तो मतलब किसान की भी थोड़ी लगा लो कि उसने सीमन स्टार चेक नहीं किया जी। और कुछ उस डॉक्टर की जो साहिवाल का बोलकर और HF का सीमन लगा गया। अच्छा, हाँ जी। और साहिवाल का बोलकर HF का सीमन लगा गया। हाँ जी। तो मतलब ये इन डॉक्टरों के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे जो इस टाइप के डॉक्टर हैं? इतना बड़ा नुकसान कर दिया और इतनी बड़ी मतलब हताशा हाथ लगी है। जो ये 8वीं 10वीं फेल ये झोला छाप डॉक्टर है, जो बहुत अच्छी नस्ल की गाय या भैंसे जो पशु है उनमें से हम बहुत ही अच्छा
जो आगे नस्ल सुधार का काम ले सकते हैं, उनको मैं यही कहना चाहूँगा, अगर अच्छी नॉलेज ना हो तो उनको इस फील्ड में नहीं आना चाहिए, क्योंकि अब हम आने वाली नस्ल को सुधारने की बजाय बिगाड़ रहे हैं। बिल्कुल। हाँ जी, तो प्रॉपर देखें पशु किस नस्ल का है, किस टाइप का है, उस पर किस तरह का बुल और किस तरह का सीमन सूट करेगा, जिससे आगे उससे भी बेहतर नस्ल उससे आप पैदा कर सकते हैं। तो उस हिसाब से बहुत सोच समझ के सीमन का चुनाव करके, बुल का चुनाव करके आगे सीमन लगाना चाहिए, जिससे अच्छी नस्ल सुधार हो सके। आने वाली पीढ़ियों को हम अच्छी नस्ल के साथ साथ अच्छे दूध की गुणवत्ता भी देकर जाएं। जी। तो सर, जैसे कि अच्छी नस्ल सुधार वाली बात आपने कही, हाँ जी, अगर हम साहिवाल के जो कैरेक्टर हैं, हाँ जी, जो फीचर हैं, हाँ जी, उनकी बात करें तो एक अनजान किसान भाई को किस किस चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए साहिवाल की नस्ल खरीदते में या कोई गाय खरीदने में? देखो जी, साहिवाल में 100% प्योर गायें बहुत, पहली बात तो है नहीं, नाम मात्र के बराबर है जी। बहुत कम गायें हैं जो 100% प्योर हैं। जी जी। तो वो मतलब जिसको बहुत एक्सपीरियंस है वो ही देख सकता है जी। एक तो जो हमारे ये मेले लगते हैं जी, इनसे बहुत जागरूकता आती है जी। शुरू में 2013-14 में हमने भी मेलों में आना शुरू किया था, तो उस टाइम कोई नॉलेज नहीं थी खास। तो इन मेलों में आकर ही हम सीखे, अच्छे ब्रीडरों से मिलकर और वहाँ देखकर कि पशुओं में जो फर्स्ट आया है या सेकंड आया है वो किस वजह से, किस गुण से फर्स्ट आया है, और जो सेकंड आया है उसमें क्या कमी रह गई थी जिससे वो थोड़ा पीछे रह गया। तो वहाँ अकेले अकेले पॉइंट्स या जो नस्ल की प्योरिटी है उसका पता चला भी क्या गुण होते हैं इनमें। तो जैसे कि अब हमारी गाय ये फर्स्ट आई है, हाँ जी, तो मतलब डॉक्टरों ने क्या बताया कि ये मतलब पूरी तरह प्योर है? एक तो जो इसका जो ये माथा है जी, ये कर्व टाइप है। जी जी। ये थोड़ा गोलाई लेता है, गोलाई लेता है। ये 100% अगर 100 गायें होंगी तो एक आधी गायें होगी, एक या दो गायें होंगी जिनका ये माथा ऐसे पूरा कर्व लेगा। जी, ठीक है। एक इसका कलर एक जैसा है, शाइनिंग वाला कलर है जी। ये गाय जो साहिवाल होती है थोड़ा या तो ब्राउन कलर या थोड़ा पीलेपन में होती है, थोड़ा लाइट भी हो सकता है कलर, थोड़ा डार्क वो भी हो सकता है। और एक इसका गलकंबल, हाँ जी, हाँ जी, जितना बड़ा होगा उतना अच्छा है। और जो कमर का है वो ये इधर से थोड़ा सा, ये जितना हैवी होगा उतने ज्यादा प्योरिटी में होगा जी। ये इसका बहुत अच्छा है ये चीज। और यहाँ से थोड़ा सा नीचे बैंड होगा। अच्छा, नीचे कमर थोड़ी बैठी हाँ, हुई होगी। कमर थोड़ी यहाँ से थोड़ा सा, ये देख पा रहे होंगे आप जी जी। इधर के मुकाबले इधर से कमर थोड़ी दब रही है, दबी हुई है। हाँ, इधर से दब रही है, तो ये प्योरिटी की निशानी है ये जी। और इधर से पूंछ से और यहाँ से अगर हम बात करें तो हाँ, पूंछ तो लगभग ये एक इसकी ये खास बात है कि इस पे कोई वाइट स्पॉट नहीं होना चाहिए। अच्छा, एक जैसा कलर होना चाहिए इसका, बिल्कुल सेम कलर होना चाहिए। अगर इसमें कोई धब्बा या वाइट स्पॉट आता है तो समझ लें कि उसमें कोई ना कोई और नस्ल की मिलावट है। अच्छा, मिक्सिंग है। और सबसे बढ़िया बात इसकी ये लगी, जो इसका अडर का शेप है वो बहुत प्यारी है, थनों में गैप बहुत अच्छा है, गैप बिल्कुल अलग अलग है। हाँ, और ज़्यादातर 99% जो साहिवाल गायें आपने मुकाबले में भी देखी होंगी, मेलों में भी देखी होंगी, उनके जो थन होते हैं बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं जी। एक हाथ से भी ज़्यादा लंबे थन होते हैं। वो जो बहुत मतलब अच्छी बात नहीं है। अच्छा। उससे जितने ज्यादा लंबा थन होगा, चाहे वो गाय है चाहे भैंस है, ज्यादा लंबा थन से थनैला रोग मतलब मेस्टाइटिस हो जाता है, खतरा रहता है। हाँ जी, गाय हो या भैंस हो, थन होना चाहिए मुट्ठी का। अच्छा, मुट्ठी में रहना चाहिए, ना ज्यादा छोटा हो कि हमें दूध दोहने में, धार निकालने में परेशानी हो जी। थान इतना होना चाहिए कि मुट्ठी में आए, धार आसानी से निकल जाए, ज्यादा लंबा थान ना हो जिससे मेस्टाइटिस या अन्य रोग होने की वो मतलब संभावना ना हो। तो इसके थन बिल्कुल चारों थन बराबर हैं और प्रॉपर गैप है जी। और
हम अगर पीछे से देखते हैं तो पीछे वाले थन आगे वालों को ढक लेते हैं। जी जी अगर साइड में से देखते हैं जी। तो साइड वाले थन दूसरी साइड वाले थनों को ढक लेते हैं। जी ये सबसे बड़ी खासियत है जो मैंने पहले किसी गाय में नहीं देखी। जी जी जी। तो इसीलिए मैंने ये जो गायें अपने मित्र से 2 साल उसके पीछे फिर के रिक्वेस्ट करके जब ये ली। हाँ जब ये ली। तो सर और जो है गौ प्रेम और गौ रक्षा के बारे में किसानों से क्या कहना चाहेंगे आप? गौ का ये है जी, देखो हम जो पशुपालक हैं पशु पालते हैं जी। तो हमें भैंस के साथ साथ एक देसी गाय मतलब अपने खूंटे पे जरूर अपनी रखनी खूंटे पे जरूर रखनी चाहिए, क्योंकि जो देसी गाय जी। है वो हमारे वेद शास्त्रों में भी उसको बहुत ही पूजनीय माना गया है जी। इसमें हमारे बहुत देवी देवता भी वास करते हैं और हमारे लिए बहुत ही अपने पूजनीय है, माँ के समान है। जी। और जो बड़ी असाध्य बीमारियां हैं जो उनसे हम बच सकते हैं और जो असाध्य बीमारियों का इलाज भी कर सकते हैं इसके दूध व मूत्र से। जी। तो सर आपने ये अपनी गाय दिखाई और इतनी अच्छी जानकारी दी किसान भाइयों को। हाँ जी। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी धन्यवाद जी।